तो एक लड़की थी जिसे तस्वीरें बनाना बहुत अच्छा लगता था। उसकी कलम का हर किरदार एकदम सच्चा लगता था। गोरा रंग, चेहरे पे तिल, वैसे वो बंगाल की थी। और अच्छे बुरे की समझ कैसे होती। अभी वो 17 साल की थी। इतनी मासूम कि अपनी बातों से सबको तंग कर देती थी। जहाँ देखती थी उदास चेहरे, उन्हीं में खुशी के रंग भर देती थी। उसे हर छोटी छोटी बात पे लज्जा आती थी। कोई जोर से डांट देता था तो वहीं चुप हो जाती थी। अब स्कूल खत्म हुआ तो कॉलेज में एडमिशन लेना था। आखिर सपनों को अंजाम भी तो देना था। और बस सुनहरे चांद पे हल्की हल्की चांदनी आ गई। उठाया उम्मीदों का बैग और ढेर सारे सपनों को लेकर रहने के लिए दिल्ली आ गई। नया शहर, नई सड़कें, नए चेहरे, नए लोग, नई उम्मीदें, नए तराने, नया सब कुछ। बस पुराना था तो वही कामयाबी का जोश। अब बंगाल की थी, इतनी सुंदर थी कि मानो उसके चेहरे के तिल उसे किसी की नजर नहीं लगने देते थे। आंखें इतनी गहरी कि जो देखे वो डूब जाए। जहाँ जाती थी वहाँ लोग उसे ही देखने लगते थे। हुस्न बेमिसाल जवानी फलक पर थी। अब कुछ दिन बीते पर इतनी दोस्ती किसी से नहीं थी। नूर सा चेहरा, इनायत से अदाएं, फिर भी तन्हाई के सताए। अब एक दिन यूं ही बोर हो रही थी तो कर दी एक दो के रिप्लाई। दर्द, दोस्ती, धड़कन, दीदार, दिलबर और दिल की बात। और बस यहाँ से शुरू हुई उसकी कोरी जिंदगी में एक कहानी की शुरुआत। एक तो उम्र, ऊपर से आज़ादी, तो खुद को रोकना मुश्किल कैसे ना हो। जब कोई रोक टोक करने वाला नहीं तो परवाह भी किसकी हो। हाँ, नए शहर के साथ नया प्यार, वो भी पहला। ना तजुर्बा, ना समझ, ना रोक टोक, तो उसका मन भी कहाँ ठहरा। ख्वाबों में सजाई तस्वीरों को स्पर्श कर ही लेते हैं और एक दिन मन बना ही लिया, चलो आज मिल ही लेते हैं। पहली डेट। लग रहा था कि आज वो बड़ी हो गई। और ठीक 1 बजे दरवाजे के आगे एक गाड़ी आकर खड़ी हो गई। और बस उस दिन तो मानो सफेद कुर्ती, सुनहरे बाल लहराए, चांद सी मुस्कुराहट, उस पे छोटी सी बिंदी, आए हाय। जब जब उसके चेहरे पे धूप पड़ रही थी, बिल्कुल किसी शायर के ख्वाब की तरह लग रही थी। वो हुस्न जो देखे बस देखता ही रह जाए, इतनी सुंदर कि मानो शब्दों में बयां ही ना कर पाए। कनॉट प्लेस में उनकी प्यारी सी डेट हुई। शाम बीती, फिर याद आया घर लौटने में थोड़ी लेट हुई। घर तक छोड़ने आया वो, और जब तक चला ना गया तब तक उसे अपनी खिड़की से निहारती रही। कितनी खुश थी वो, ये सोच सोच कर बंद कमरे में नाचती रही। अब सारा दिन उनकी बातें होती थी। खाते वक्त, गाते वक्त, हमेशा कॉल पे होती थी। वो कहते हैं ना सच्चा हमसफर, वो मिल गया था। तभी तो बहारों का सबसे खूबसूरत फूल इतना खिल गया था। धीरे धीरे धड़कनें उनके नाम हो गई। वक्त गुजरता गया, मुलाकातें आम हो गई। अब दिल्ली जैसा शहर, जहाँ पे रात में भी दिन होते हैं। जिंदगी हो तो ऐसी वाले मजे नाइट क्लब्स में होते हैं। 31st की नाइट, सैंडल से हाई हील्स हो गई, वाइट ड्रेस ब्लैक हो गई, नमस्ते से व्हाट्सअप बेब, ओ माय गॉड शी ब्रोक दैट केज। कंगन की जगह स्मार्ट वॉच, एक के बाद एक कॉम्प्लीमेंट्री शॉट्स, नए नए फ्लेवर टेस्ट करने थे। यहाँ गिरो वहाँ गिरो, आज सब अपने थे। सुंदर लड़की से सेक्सी मिस हुई। ठीक रात 12 बजे उनकी प्यारी सी किस हुई। नशा सर पे चढ़ चुका था, बस अब सुरूर बन चुका था। पार्टी खत्म हुई और वफा के पहरे झुके। पकड़ा एक दूसरे का हाथ और आज रात दोनों साथ रुके। और बस खुद को रोकना नागवार हुआ। इश्क की बारिश हुई, ढेर सारा प्यार हुआ। मंजिल एक दूसरे को मान, जिंदगी से नया रिश्ता जोड़ चुके थे। आज वो दिन दुनिया के सारे बंधन तोड़ चुके थे। आज से वो एक दूसरे के हो गए थे। कर ली जी भर के मोहब्बत तो चैन से सो गए थे। सुबह उठे तो दोनों में से किसी को अफसोस नहीं था। नशे पे इल्जाम नहीं लगाया, भले ही कल रात को उन्हें होश नहीं था। और होता भी क्यों, आखिर दोनों की मंजूरी थी। मिटा ही दी दरमियान जितनी भी दूरी थी। आंखों में देखा और गले लगाया जब एक दूसरे को, तो लगा परियों ने घेरा है। बस स्टैंप लग गई कि आज से मैं सिर्फ तेरी हूँ, तू सिर्फ मेरा है। दोनों किसी दिया और बाती की तरह लगते थे। एक दूसरे को ना अच्छा लगे ऐसे कोई काम ही नहीं करते थे। चेहरे पे एक अलग सा नूर छा गया था। जिंदगी में कोई नूर जो आ गया था, वही हंसाता था, वही रुलाता था। अब उसकी तस्वीरों में एक और किरदार नजर आता था कि मानो वो पूरी दुनिया को भूल गई थी। उसकी वजह से सब अपनों से दूर गई थी। दोस्त पर आए हुए, घर वालों से कम बातें, ये सिर्फ तू वाली बात में कटती थी रातें। इतनी खुशी कि बस किस्मत वालों को मिले, ये रहा काला टीका, ऐसे रिश्ते को किसी की नजर न लगे। अब एक बार क्या हुआ कि एक बार देर रात जोरों से बादल बरस रहा था। चांद तन्हाई लिए चांदनी के लिए तरस रहा था। जागी नींद से और जल्दी से वॉशरूम गई। चक्कर आने लगे, तबीयत खराब हो गई। नया अजीब सा दर्द, ये कौन सा आगाज लाया था। अचानक वॉमिटिंग, मैंने तो बाहर का भी नहीं खाया था। याद आया महीना बीत गया, तारीख भी नहीं आई। बताई उसे सारी बातें और अगले ही दिन किट मंगवाई। ये सब क्या हो क्या रहा था, व्हाट डज दिस थिंग्स मीन। और जब चेक किया तो पता चला शी वॉज प्रेग्नेंट। आंखों में आंसुओं से ज्यादा दिल में डर था। उससे पूछा तो वो भी इन बातों से बेखबर था। अरे मम्मा आ गई तो क्या करूंगी, मैं खुद बच्ची हूँ, क्या बच्चा करूंगी। उसने चुप कराया और कहा मत रो, इतना मत डरो, मैं हूँ तुम्हारे साथ, इतनी फिक्र मत करो। गलती दोनों से हुई है, ठीक भी साथ ही करेंगे। इस बार मुकाबला किस्मत से है, दोनों साथ मिलकर लड़ेंगे। दोनों ने मिलकर बना ही लिया मन। फैसला दोनों का एक ही था, अबॉर्शन।
सहमे से सकते जागे बदल गई अब अंगड़ाइयाँ, हाथों में प्रेगनेंसी किट और ढेर सारी दवाइयाँ। खुशबू खत्म सी हो गई थी, हवाओं में अजीब सुरूर था, पीरियड से भी 4 गुना ज्यादा दर्द, पर वो साथ था तो सब मंजूर था। नींद नहीं आती थी तो वो भी जगता था। जरूरी भी था कि अब पहले से ज्यादा उसका ख्याल रखता था। पर रेत सी आंखें धीरे धीरे नम हो गई। कुछ दिन बाद न जाने की उनकी बातें कम हो गई। अब उनका हर दूसरे दिन झगड़ा हो जाता था। न जाने वो सारा दिन कहाँ बिजी हो जाता था। हर गलती का इल्जाम अब उस पे लगने लगा। तेज हवाओं में भी उसका दम घुटने लगा। उसे किसी बोझ की तरह जताने लगा। जिन हाथों से स्पर्श करता था वही हाथ अब उस पे उठाने लगा। एक दर्द पहले से था, अब एक और बढ़ रहा था। विश्वास था जिस पे खुद से भी ज्यादा। वो क्यों ऐसा कर रहा था? पूरी रात दर्द में वो अकेले तड़पती रहती थी। बस उससे एक बार बात करने की कोशिश करती रहती थी। जहर जैसी दवाइयां वो रोज खाती थी। खून तो बस किसी नदी की तरह बहाती थी। अचानक जग जाती थी सोते सोते। वो रोज मरती थी रोते रोते। उसके चेहरे पे अजीब से धब्बे आ गए थे। आंखें काली हो गई थी। नूर के फूल मुरझा गए थे। मानो बढ़ता चला गया खुशियों का कर्ज। सोच भी नहीं सकते इतना ज्यादा दर्द। दिन पे दिन बढ़ रहे थे गिले। इस बार तो हफ्ता हो गया था ना मिले। बस उठाया फोन और कॉल मिला दिया। इस बार गुस्से में बहुत कुछ सुना दिया। कुछ भी पहले जैसा नहीं था। सब कुछ अजीब हो गया था। भरे थे जिस कहानी में खुशी के रंग, वो किस्सा ही बदरंग हो गया था। अगले दिन जब वो एक हफ्ते बाद मिले तो उसके इश्क में बहुत फर्क था। सोच रखा था फोन चेक करना पड़ेगा। आखिर शक जो था, मौका मिला और वारदात अंजाम हुई। जिसका डर था वही बात हुई। कुछ ऐसी तस्वीरें जो नजरों के आगे से हट ही ना पाए। बातें ऐसी कि जुबान से बयां कर ही ना पाए। एक पल को लगा कि शायद उसी के पुराने मैसेजेस वो पढ़ रही है। शक की चिंगारी यकीन बनकर जल गई थी। बदल जाने की वजह जो पता चल गई थी। उसके हक का प्यार किसी और पे जताया जा रहा था। उसके आंसुओं का मजाक बनाया जा रहा था। कौन सा कैसा था ये प्यार? अरे इतना कौन गिरता है यार। अपनी जिंदगी से खेल रही थी वो। अरे एक दर्द तो पहले से झेल रही थी वो, ऊपर से ये। मानो दिल को किसी ने लाखों टुकड़ों में तोड़ दिया था। कैसी मर्दानगी थी ये कि यहाँ से रिश्ता टूटा नहीं, कहीं और जोड़ लिया था। उसकी आंखों की नदियां किसी समुद्र में जाकर मिली। गलती दोनों की थी पर सजा सिर्फ एक को मिली। भूखी प्यासी रोती रोती वो बिना कुछ कहे घर लौटी। रोई रोई और रोती रही। इतना रोई कि आंसू कम पड़ गए। क्यों मोहब्बत के झोंके धोखे की आंधी में बदल गए? क्यों हुआ ये सब? कोई वजह थी क्या? जीते जी मर गई वो, इससे भी बड़ी कोई सजा थी क्या? बिक गई थी मोहब्बत बाजार में। कलंक था उसके किरदार में। जिसे अनमोल समझती रही वो मुफ्त में सरेआम बिक रहा था वो। समझ ही नहीं आ रहा था कि कुछ करे तो करे क्या। जीने की वजह नहीं थी, अब जी कर भी करे क्या? खामोश, ना हंसना ना रोना। ये साजिश थी टोटका या था कोई जादू टोना? और बस उस रात हवाओं ने शोर मचा रखा था। बस उस रात हवाओं ने शोर मचा रखा था। दर्द इतना ज्यादा कि फलक तक आ चुका था। ना कोई सुनने वाला ना कोई सुनाने वाला था। तो बस दर्द, वो भी खून के आंसू रुलाने वाला। आज मानो शहर के सारे परिंदे कहीं छिप गए थे। कल तक बरस रहे बादल आज रुक गए थे। जहन में जादू था, दर्द बेकाबू था। कोख में जो बच्चा था उसे माँ कहकर पुकार रहा था। कोई दवा काम नहीं कर रही थी, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मोहब्बत में खुद को नीलाम कर चुकी थी वो, नहीं सह पाई, मर चुकी थी वो। तो नीली आंखें, सांवला रंग किसी मलिका की मूरत लगती थी। एक लड़की जो मुस्कुराती थी तो बहुत खूबसूरत लगती थी। हवाओं ने बहारों से एक वादा किया था, तो एक लड़की जिसने अपनी जिंदगी बनाने का आज इरादा किया था। अपनी फरेब किस्मत का सिक्का एक बार आजमाना है। सोच लिया इस दुनिया में आखिर कुछ करके दिखाना है। माँ पाके सपनों को हासिल करके दिखाऊंगी। माना मंजिल दूर है पर चलते चलते पहुंच ही जाऊंगी। कह दूंगी हर उस जमाने से जो लड़कियों पे रोक टोक लगाता है, ये दुनिया मेरी मिसाल देगी जो आज मुझे नादान बताता है। दिखा दूंगी ये बाजुए चाहे तो दुनिया बदल सकती है। एक लड़की होकर भी बहुत कुछ कर सकती है। उम्र थी 16 मार्च का महीना, तो कई रातों से पढ़ने के लिए जगने लगी थी। एक लड़की जो उम्र से पहले ही थोड़ी बड़ी लगने लगी थी। किस्मत जब भी रुलाई उसे चकमा दे जाती थी। कई सपने थे आंखों में और बड़ी होके डॉक्टर बनना चाहती थी। लाडली अपनी माँ की और पापा की राज दुलारी लगती थी। जिस दिन सूट पहन ले उस दिन सच में बहुत प्यारी लगती थी। भोला भाला मन था और दिल से अभी नादान थी। उम्र अभी कच्ची थी तो कुछ बातों से अनजान थी। अब दिल्ली जैसा शहर जहाँ पे धोखा मिलना आम होता है। नए जमाने की सोच जहाँ साफ दिल वाला पहले बदनाम होता है। नशे में झूमता जमाना जो शरीफों को बेकार बताता है। उम्र अभी नादान थी और समाज ऐसा तो दिल भटक ही जाता है। जमाने में भले ही वफाओं की कोई कीमत नहीं होती, पर जमाना अगर सच्चा हो तो मुश्किल भी कोई मुसीबत नहीं होती। माँ पाने पैरों में कभी बेड़ियां नहीं लगाई थी। उसने भी विश्वास के चलते कभी अपनी सीमाएं नहीं भुलाई थी। पर कहते हैं ना, जिंदगी न जाने कब बदल जाती है। सच कहते हैं मुश्किलें कभी बताकर नहीं आती है। पर उसे क्या, वो तो अपनी धुन में मस्त रहती थी। दिल की इतनी साफ थी कि दुश्मन को भी अपना दोस्त कहती थी। अब खूबसूरत थी तो हर कोई उसे अपना दोस्त बनाना चाहता था।
करीब लाने के लिए रोज नए नए तोहफे लेकर आता था। पर उसे क्या, वो तो भोली भाली शरीफ थी, कई ख्वाब आंखों में और कई सपनों के करीब थी। पर कहते हैं ना, इस उम्र में दिल को संभाल पाना आसान नहीं होता। थोड़ी सी बदतमीजियां कर लेने से किसी का जीना हराम नहीं होता। देखती थी हर कोई अपने मोहब्बत के किस्सों की बातें करता है। प्यारा लगता है हर वो शख्स जो मोहब्बत के लिए लड़ता है। जब सहेलियां कहती हैं इस प्यार मोहब्बत में बहुत मजा आता है, तब दिल किसी न किसी पे आ ही जाता है। और बस इस सोशल मीडिया वाले जमाने में एक लड़के से बात हुई, दिन कटे उसी के साथ रात हुई कि मानो बाहरों से आया पंछी उसका एक संदेश कहता है। जब पता चला कि वो भी मेरे घर के आसपास ही रहता है। नए नए कई वादों से आंखों में एक सपना सज रहा था। पहली बार किसी लड़के से इस तरह दोस्ती हुई थी तो सब कुछ बहुत अच्छा लग रहा था। अब धीरे धीरे उसकी भी एक कहानी बन रही थी। खुश रहने लगी थी अपनी जिंदगी में। उसे अब उसकी सारी बातें अच्छी लग रही थी। बताया दोस्तों को उसके बारे में तो सबने बड़े ध्यान से सुना। हाँ कि मैंने बहुत सोच समझ कर इसको चुना। ये 11वीं के बच्चे बड़ों की तरह रहने लगे। दिखाई उसकी तस्वीरें तो सब जीजू जीजू कहने लगे। पर ये उम्र ही ऐसी है कि दिल बह ही जाता है, जब मोहब्बत का इतना प्यारा सा एहसास सिर्फ एक डेटिंग बनकर रह जाता है। चाय की सिस्कियों में उसकी खुशबू आने लगी थी। कई दिनों से बहुत खुश नजर आने लगी थी। दिन भर उसी से बात होती थी, सुबह उसी के साथ और उसी के साथ रात होती थी। ख्वाबों की तस्वीरों को मुकम्मल कर ही लेते हैं और एक दिन मन बना ही लिया कि चलो आज मिल ही लेते हैं। और बस उस दिन का बेसब्री से इंतजार था। शाम ढलते ही उसकी महबूब का इकरार था। बताया दोस्तों को तो सबने कहा कि एक तोहफा जरूर ले जाना, और अगर जाओगी तो उसके साथ कुछ तस्वीरें जरूर लेकर आना। शर्माना मत ज्यादा वरना बच्चा समझेगा। आप करके बोलना, बहुत अच्छा समझेगा। और आज उसका मैसेज आया कि हमें साथ रहते हुए कितना वक्त हो गया है और हमारे बीच में कुछ हुआ ही नहीं है। देख, मेरी तरफ से तू मेरी हमसफर है तो ये सब होना बिल्कुल सही है। भोली थी पर इतनी भी पागल नहीं थी कि ये सब समझ ना पाती। बेखबर नहीं थी इन बातों से जो कुछ कर ना पाती। कहती, देख वैसे तो हम साथ निभाकर एक दूसरे के जख्मों को सीते हैं, और कहाँ हुए इतने दिन अभी समझ नहीं पाए एक दूसरे को। 4 महीने ही तो बीते हैं और अभी इतनी जल्दी क्या है, हमें तो अभी आगे तक जाना है। सच कहूँ तो थोड़ी अनकंफर्टेबल हूँ, उम्र तो बस एक बहाना है। अच्छा ठीक है, वैसे मिले नहीं है कब से तो दिल खोलकर बात तो हो सकती है। माना अभी उन सब चीजों की उम्र नहीं है, पर एक बार अकेले मुलाकात तो हो सकती है। और आज तो खुशी से फूले नहीं समा रही है। वहीं उन्हीं दोस्तों में से किसी ने पूछा, अच्छा ये बता पहली डेट पे कहाँ जा रही है? साइलेंट पे फोन रखना मत और ज्यादा देर मत लगाना, और सुनो एक लव बाइट लेकर जरूर आना। तो कहती, ना जाने बात हो भी पाएगी या नहीं, या फिर वो भी मेरी तरह शर्माएगा। अनजान हूँ अभी इस बात से, उसे जहाँ लेकर जाना होगा ले जाएगा। शाम हसीन और हवाएं हल्की हल्की छाई, और बस आज एक्स्ट्रा क्लास का बहाना करके आई। बड़ी थी उम्मीदें और ये सपना बड़ा था। बज गए 6 और सपनों का राजकुमार नजरों के आगे खड़ा था। माना तस्वीरों में जैसा था वैसा असलियत में बिल्कुल नहीं था, पर इस बार मोहब्बत दिल से थी तो इन बातों से कुछ लेना देना नहीं था। निहारा नजरें झुकाकर एक दूसरे को शर्माते हुए, और बस निकल पड़े दोनों एक दूसरे के साथ स्कूटी पे लहराते हुए। बाहरों की हवाएं आंधियों की तरफ झुकी, और 5 मिनट बाद उनकी स्कूटी एक अनजानी जगह पर जाकर रुकी। कहता, यह है मेरे एक दोस्त का फ्लैट, कुछ वक्त साथ बिताकर लौट चलेंगे। तुम्हारी पसंद के छोले भटूरे ले लिए हैं, खाएंगे पियेंगे और मस्ती करेंगे। मुस्कुराहट थी चेहरे पे, पर अंदर से थोड़ा घबरा रही थी। विश्वास था उसके ऊपर खुद से ज्यादा, तो बस चलती जा रही थी। पर सोच लिया था अगली बार से कि मिलने ही नहीं आएगी। पर अनजान थी इस बात से कि मोहब्बत उसे न जाने कैसा दिन दिखाएगी। अब दोनों बैठकर बातें करने लगे, पुरानी चैट्स पढ़कर हंसने लगे। अपने हाथों से खुशी का पहला निवाला खिलाया, शहजादी कहकर बड़े प्यार से गले लगाया। पर अचानक उसे अपना होश गवारा होने लगा। खो गई अपने सुध-बुध और लम्हा बेचारा होने लगा। न जाने कैसी मोहब्बत थी ये जो ये सब करवा रही थी, कि अब ना चाहते हुए भी अनजान थी कि उसकी आंखें बंद होती जा रही थी। आंखों के आगे धुंधलापन, उसे अच्छे से कुछ नजर नहीं आ रहा था, पर अब समझ चुकी थी कि उसके साथ कुछ गलत होने जा रहा था। करीब आया तो उसे दूर हटा दिया। कहती, मैं जा रही हूँ, माँ का कॉल आ गया। बस मासूम सी मोहब्बत दरिंदगी पर उतर आई। चूमने लगा होठ और वो कुछ ना कर पाई, पर कहता, रुक ये मलाई सा बदन चखने तो दे, इतने दिनों बाद मिली है कुछ करने तो दे। रहमी सांसों से हांफे जा रही थी वो, मोहब्बत की आंखों में देख पा रही थी वो। चिल्लाने लगी जब तो मुंह बंद कर दिया, उतार दिए और जो करना था कर दिया। ये दर्द मोहब्बत का नहीं, ये दर्द उस फरीबी का था जिसने किस्मत से धोखा दिया था। कई उम्मीदों के साथ इतना विश्वास करती थी जिस पे उसने ऐसा किया था। दर्द में सिमटती जा रही थी वो, लगातार आंसू बहा रही थी वो। खत्म हुआ सब कुछ तो ये लम्हा थम गया। कहता, अब तुझे जहाँ जाना है वहां जा, अब तो रिश्ता बन गया। पर ये कैसी मोहब्बत थी, जबरदस्ती अपना बनाने चली थी। किस्मत मासूमियत के दरवाजों पे ताला लगाने चली थी।
इतना दर्द कि सह नहीं पा रही थी, खामोश जुबां के कुछ कह नहीं पा रही थी। अब सोचा भुला देगी इस बात को, किसी बंजर जमीन पे दफना देगी इस राज को। निकली वहां से घर के लिए तो कुछ समझ नहीं आ रहा था, एक एक कदम दर्द बढ़ता जा रहा था। संजोई थी इज्जत जो खुद की नजरों में खराब हो गई थी, सोच रही थी उसकी तो जिंदगी ही बर्बाद हो गई थी। हसीन बहार उसी जिंदगी थी, मैंने तूफानों से रिश्ता जोड़ लिया, माँ पापा का किया विश्वास मैंने पल भर में तोड़ दिया। काश माँ की बात मान लेती, फरेब दुनिया की नजरों से काश खुद को संभाल लेती। बस खामोश होकर चलती जा रही थी, जिंदगी में दूर दूर तक खुशियां नजर ही नहीं आ रही थी। माँ का विश्वास टूट जाएगा, पापा की आंखें झुक जाएगी। पहले सोचा बता दूंगी सब कुछ तो मेरी इज्जत क्या रह जाएगी। वफाओं में उसके साथ दगा हुआ था, सलवार में अभी खून लगा हुआ था। कहाँ थे पापा के सपने इतने, माँ की उम्मीदें बड़ी, और जब नहीं सह पाई इतना सब कुछ तो वहीं बेहोश होकर गिर पड़ी। जब वहां लोगों ने देखा तो उसे अस्पताल ले गए, बुलाकर अपना सुध-बुध सदके तोड़ दिए, नजर उतार दी। झलक गई उसकी बेचैनी उस मोड़ पे जब उसे एक गाड़ी ने टक्कर मार दी। आसपास के कुछ लोग ले गए उसे अस्पताल, आंखों में आंसू थे, कपड़े थे खून में लाल। के इस टोटके की लगाई तरकीब अपनी नजर लगा चुकी थी, जब सुनने में आया कि एक नन्ही मुन्नी जान इस दुनिया को छोड़कर जा चुकी थी।